देखिए, हम अपने फार्म पर पानी की सप्लाई के लिए कुछ इस प्रकार का जुगाड़ बनाए हैं। इसमें यह फ़ायदा रहता है कि अगर अपन जल्दी और कोई कम मात्रा के पानी में दवाई मिलानी है तो वो अपन आराम से, इसमें 60 लीटर पानी आता है। देखिए, हमने कुछ इस प्रकार से ड्रिंकर लगाए हुए हैं।